অনেক শুভেচ্ছা। সাঙ্গরে দেশের জন লোকপ্রিয় নেত্রী, ভারত সরকারঙ্কর টেক্সটাইল বিভাগর মন্ত্রী, মোর ভৌণী আদরণীয় স্মৃতি ইরানী বি আমার সাঙ্গে আজ চর্চা পাই এটি একাঠি হয়েছেন। কুহযাই আমার মার্কেটিং কোম্পানি মানক তরফর ওড়শার 28টি জায়গার 50,000 রু অধিকা উজ্জ্বলা লাভার্থী ভৌণী মানে ইয়ে আলোচনা চক্রে, এই আলোচনা উজ্জ্বলা স্বাভিমান উৎসবরে একাঠি হয়েছেন। মু আপনার সমস্ত প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীঙ্কর মহত্বাকাঙ্ক্ষী কার্যক্রম প্রধানমন্ত্রী উজ্জ্বলা যোজনার লাভার্থী ভৌণী মানুষ এই স্বাভিমান উৎসবরে স্বাগত করুছি। আজি অবসরের আজ দেশের মাননীয় রাষ্ট্রপতি মিলিত সম্ভাষণরে লোকসভা ও রাজ্যসভার ক্যালেন্ডার বর্ষর প্রথম দিন যে ভাষণ দিকে তার ভাষণ দেলে সেইটি আপনার বিষয়ে আজ আলোচনা কলে। প্রধানমন্ত্রী নেতৃত্বে চালুথিবা সরকার দেশের 6 কোটি ভৌণী মানক পাখে উজ্জ্বলা যোজনা পৌঁছেছে, তা উপরে আলোচনা কলে। ওড়িশারে 36 লক্ষ ভৌণী মানক ঘরে উজ্জ্বলা পৌঁছেছে, উজ্জ্বলা আপনার জীবনের নূয়া উৎসাহ ভরিছি, আপনার স্বাস্থ্য উপরে ইয়ার প্রভাব পড়ছে, আপনার কিছু আর্থিক লাভ হয়েছি, আসন্তকালি এলপিজি দাম পুনি কমিব। আমার চেষ্টা আছে সবু ভৌণী মানে কেতে কম দামরে কেতে শস্তারে এলপিজি কিনি পারিবে। মু জানে এলপিজি কু কিনিমারে 20 অঞ্চলের অসুবিধা আছে, কিন্তু কাঠকু কিনিমারে কিংবা কাঠকু সংগ্রহ করিবারে যেতিকি সময় যাউছে তাকু যদি অর্থনৈতিক তুলনা করা যায়, বহুত অর্থশাস্ত্রী মানে ইয়াকু প্রমাণ সহ সামনাকু আনিছেন্তি ইয়ে সস্তা আছে। আপনার সমস্ত ভিতরে আউ স্মৃতি ইরানী ভিতরে বেশি ব্যবধান হওয়া পাই চাহিমিনি, আমপাই গোটে গৌরবর বিষয়। ওড়িশার 50,000 ভৌণীঙ্কু আজ নিজে স্মৃতি ইরানী ভৌণী আমাকে সম্বোধিত করবে, তাঙ্কর অনুভব বি কহিবে, ভারত সরকারঙ্কর মহিলা কল্যাণকারী যোজনাগুড়িকো উপরে আলোচনা করবে। প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদি যেদিন সরকার বনলে সেইদিন কহিলে যে তাঙ্ক সরকার ভারতবর্ষর গরিব মহিলাঙ্ক পাই সমর্পিত রহিব, এটা কেবল কহি কহি নথিলে, আজি 4.5 বর্ষ পরে সেটা করিকি বি দেখাইছেন্তি। যে ভলে এক স্বাভিমান উৎসবরে আমি একাঠি হয়েছি আজ এটি মতে কুহযাইছি 5টি জায়গার ভৌণী মানে বি সিধা সিধা স্মৃতি দিদিঙ্ক সাঙ্গে কথাবার্তা হয়ে পারিবে। ধর্মগড়, ঢেঙ্কানাল, পদ্মপুর, এরম আউ ব্রহ্মগিরির ভৌণী মানে সিধা সিধা কথা বি হয়ে পারিবে। মু আপনার সমস্ত আউথরে স্বাগত জনাওছি, আউ আদরণীয় স্মৃতি ইরানী জিঙ্কু অনুরোধ করুছি সে আমাকু সম্বোধিত করিবা পাই। বহুত বহুত আভার ধর্মেন্দ্র ভাই। আজ পুরে ওড়িশা রাজ্য মে মে আদরণীয় ধর্মেন্দ্র প্রধান জি কে মাধ্যম সে লগভগ 50,000 বহনো সে সিধা সম্পর্ক আর সংবাদ কর পা রহে হুঁ। ইয়ে সংবাদ তব সুনিশ্চিত হো পায়া হ্যায় জব প্রধানমন্ত্রী জি কে নেতৃত্ব মে হম স্বাভিমান কা ই উৎসব পেট্রোলিয়াম মন্ত্রালয় কে সৌজন্য সে মহিলা হোনে কে নাতে মনা পা রহে হ্যায়। ইয়ে শায়দ সৌভাগ্য হ্যায় ওড়িশা কা কে প্রধানমন্ত্রী জি নে মহিলা কি শক্তি কো বড়হানে কা মহিলা কে সামর্থ্য কো বড়হানে কা ইয়ে ঐতিহাসিক কদম, ইয়ে ঐতিহাসিক সোচ জব ভারত সরকার মে সুনিশ্চিত কি তো উজ্জ্বলা যোজনা কি কমান ওড়িশা কে হি এক বেটে কে হাত মে ধর্মেন্দ্র প্রধান কে হাত মে দি, আর আজ উসি বেটে কে মাধ্যম সে ওড়িশা কি বহনো কে সাথ মেরা সম্পর্ক হো পা রহা হ্যায়। বেসে তো কহা জাতা থা কি এক গরিব বহন চুলা ফুঁকতে হুয়ে ধুয়ে সে ভরি রসোই মে হর দিন
अपने परिवार के लिए दो वक्त की रोटी बनाती, उसकी वो खांसी घर में सुनाई तो देती, लेकिन उसका समाधान घर में किसी के पास ना होता। ये खांसी, ये पीड़ा सुनाई दी देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, जो स्वयं एक सामान्य और ग्रामीण परिवार से हैं, और उन्होंने निश्चय किया कि जब देश ने उन्हें प्रधान सेवक की भूमिका में जिम्मेदारी दी, तो महिलाओं की वर्षों से चली आ रही इस चुनौती का समाधान वो स्वयं देंगे। राष्ट्र के इतिहास में पहली बार ये कल्पना कि गरीब बहन की रसोई को धुएं से रहित करेंगे, ये कल्पना उज्ज्वला योजना के माध्यम से राष्ट्र के सामने प्रस्तुत हुई। एक लक्ष्य रखा गया कि एक छोटे से समय अवधि में हम 5 करोड़ बहनों तक पहुंचेंगे। 5 करोड़ बहनों तक पहुंचना कुछ लोगों को लगा कि प्रशासनिक ढांचे के माध्यम से शायद कम समय में संभव ना हो पाए, लेकिन असंभव को भी संभव कराने की कल्पना प्रधानमंत्री जी में है और असंभव कार्य को संभव करवाने की क्षमता धर्मेंद्र प्रधान में, और यही इतिहास रचा गया। आज प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जब हम सब ने राष्ट्रपति जी का अभिभाषण सुना संसद में, तब हम सब गदगद हुए जब राष्ट्रपति जी ने राष्ट्र के सामने बड़े उत्साह के साथ ये कहा कि 6 करोड़ बहनों को अब उज्ज्वला का आशीर्वाद देश भर में प्राप्त हुआ है। लेकिन धर्मेंद्र भाई और विशेषतः प्रधानमंत्री जी सफलता की इस शिखर पर पहुंचकर भी कहीं ना कहीं संतुष्ट नहीं हुए। इन्होंने कहा जब तक हर एक गरीब बहन की रसोई को धुएं से रहित ना कर दें, तब तक हम चैन से बैठेंगे नहीं। इसलिए अब इस संख्या को बढ़ाकर लक्ष्य को 8 करोड़ तक कर दिया गया है। उड़ीसा की बहनें जो लगभग शायद 28 स्थानों से हमारे साथ आज इस संवाद में जुड़ी हैं, उनसे कहना चाहती हूं कि उड़ीसा में न सिर्फ 36 लाख बहनें उज्ज्वला का आशीर्वाद और सहयोग पा रही हैं, लेकिन एक महिला होने के नाते आज गर्व कर सकती हैं कि प्रधानमंत्री के नेतृत्व में महिला के सम्मान में न सिर्फ रसोई को ठीक करना, बल्कि शौचालय की एक आम बल्कि महत्वपूर्ण सुविधा को दिलवाने का कार्य भी प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हम उड़ीसा प्रदेश में कर पाए हैं। वो प्रदेश जिसमें 2014 तक मात्र 11% ही 9.6 लाख टॉयलेट्स ही उपलब्ध थे, आज उस प्रदेश में बढ़कर ये संख्या लगभग 80% से ज्यादा पहुंच गई है। 64 लाख टॉयलेट बनाने का सौभाग्य महिला के सम्मान में नरेंद्र मोदी की सरकार को प्राप्त हुआ है। आज एक तरफ उज्ज्वला का स्वाभिमान उत्सव है, दूसरी तरफ महिला के सम्मान में टॉयलेट्स बनाने की बात है, तो तीसरी ओर अगर किसी महिला से पूछें कि घर परिवार में अगर स्वास्थ्य की विपदा आती है तो क्या हाल होता है, परिजन कोई बीमार पड़ता है, बच्चा बीमार होता है, पति बीमार होता है, माता पिता बीमार होते हैं, तो महिला सबसे पहले कहती है सारे काम छोड़ो, जितनी संभव क्षमता है उसे लगाओ ताकि उसका उपचार अच्छे अस्पताल में हो सके। महिला खुद जब बीमार होती है तब पैसे होने के बावजूद भी परिवार का आर्थिक बोझ ना बढ़े वो महिला अपने स्वास्थ्य पर पैसा खर्चा नहीं करती है। एक गरीब परिवार की स्वास्थ्य की दृष्टि से इस चुनौती को समझते हुए प्रधानमंत्री जी ने आयुष्मान भारत की कल्पना को सच कर दिखाया देश के 10 करोड़ नागरिकों के लिए। वो नागरिक जो गरीबी से जूझते हुए, स्वास्थ्य की चुनौतियों से जूझते हुए अपने आप को अकेला महसूस करते थे, उन्हें प्रधानमंत्री जी ने प्रत्येक गरीब परिवार को 5 लाख रुपए की स्वास्थ्य का कवच दिलवाने का कार्य किया। हमारे साथ, मेरे साथ, धर्मेंद्र भाई के साथ नड्डा जी भी कैबिनेट में सेवा देते हैं। वो फूले नहीं समाते जब कहते हैं कि 10 लाख लोगों ने अब तक आयुष्मान भारत का लाभ लिया।
लेकिन जब हम धर्मेंद्र भाई की तरफ नजरें फहराते हैं और कहते हैं कि धर्मेंद्र भाई ये तो बताइए कि आयुष्मान भारत के उड़ीसा प्रदेश में कितने लाभार्थी हैं, तो धर्मेंद्र भाई सिर्फ ये बतलाते हैं कि भले ही नरेंद्र मोदी ने ये सौगात ये योजना राष्ट्र भर के लिए समर्पित की, लेकिन उड़ीसा में कुछ राजनीतिक कारणों की वजह से गरीब परिवार को 5 लाख रुपए की ये सौगात नरेंद्र मोदी की पहुंचाना कुछ राजनीतिक तत्व नहीं चाहते। इसलिए आज तो 50,000 जो बहनें सुन रही हैं मुझे, मेरा उनसे आग्रह है कि आप जाएं और वो लोग जो इस वक्त प्रशासन में है सत्ता में है उनसे पूछिए कि हमारे अधिकार का 5 लाख रुपया आयुष्मान भारत का उड़ीसा में हमें क्यों प्राप्त नहीं हो रहा। मैं आज धर्मेंद्र भाई को आभार देती हूं कि मुझसे ये मौका दिया गया कि मैं आपसे संपर्क कर पाऊं इस अभिलाषा के साथ कि आज 5 स्थलों से आपके सीधे प्रश्नों के उत्तर हम दे पाएंगे। मैं वापस दोबारा ये माइक धर्मेंद्र भाई को देती हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद आदरणीय स्मृति जी, हम कष्ट कथा को भी मन पकेले जो ओडिशा रे नरेंद्र मोदी सरकार द्वारा भारत बर्षर गरीब भौणी मानक पाई भाई मानक पाई जो आयुष्मान भारत योजना आरंभ कराया ओडिशा सरकार लागू करूना प्रधानमंत्री तांकर सबु गस्तरे अनुनय है कि सेठिकार राज्य सरकार विशेष करके मुख्यमंत्री नवीन पटनायक को अनुरोध करुछंती राजनीति ता जगह थाई पारे किंतु जो ओडिशार भौणी बड़ हॉस्पिटल ले चिकित्सा करबा पई चाहूची जो भाईटी टाटा मेमोरियल ले कैंसर चिकित्सा करबा पई चाहूची जो भाईटी एम्स आसिबा पई चाहूची कोनोसी घरोई हॉस्पिटल को आसिबा पई चाहूची कम से कम ताकू भारत सरकार के स्कीम रु वंचित करा न जाऊ एटा ही से बारंबार अनुरोध करुछंती देखा जाऊ कौन केबे सद्बुद्धि हबो नहले लोकमानकर सद्बुद्धि हबो ठीक समय लोकमान तांका रास्ता बाहर कर नेबे। मु ये चर्चा को आगे नहीं कि मुझे मत कहगला धर्मगढ़ जड़े भौणी चंद्रिका कुमार से आम सांगे धर्मगढ़ नहीं जीवा जो बंधु मानिए टेक्नोलोजी को जोड़ुचंती धर्मगढ़ आमको नहीं जाते धर्मगढ़ जो चंद्रिका कुमार भौणी अच्छी तांगे स्मृति जी आलोचना करने चाहिए धर्मगढ़ चंद्रिका कुमार कलाहांडी जिलार भौणी चंद्रिका कुमार चंद्रिका दीदी केमती अछ भल अच्छी ए तुम्हें जो भाई तुम्हें कौन भाव चंद्रिका दीदी माइक धरी पारे नहीं तक माइक दियो तुम्हें जाओ और तुम्हें कैमरा रू बाहर तुम्हें भाई दीजिए कैमरा रू बाहर अरे तो माइक दियो चंद्रिका दीदी बढ़िया धरव तुम्हें भाई माइक रो फ्रेम बाहर को जाओ तुम्हें फ्रेम बाहर को जाओ। चंद्रिका दीदी नमस्कार नमस्कार तुम्हें हिंदी बुझी पारिबो तो हाँ आज्ञा स्मृति दीदी संग कथा हबो तुम्हें स्मृति ईरानी दीदी संगे कथा हबो वो कथा सुना जाऊ तुमको दीदी नमस्ते नमस्ते हाँ चंद्रिका दी बोधी भालो दीदी नमस्ते नमस्कार बोलिए चंद्रिका जी उड़िया ने कथा दीदी उड़िया रे को हाँ मैं ओडिया रे कहन कह हाँ दीदी
ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରିଲି ଚନ୍ଦ୍ରିକା ଦିଦି ପଚାରିଲି ତ କହିବି ଉଜ୍ଜ୍ୱଳା କା ସିଲିଣ୍ଡର ମିଲା ହଁ ମିଲା ଔର ସିଲିଣ୍ଡର ମିଲନେ ଔର କ୍ୟା ହୁଆ ସିଲିଣ୍ଡର ମିଲନେ କେ ବାଦ ରସୋଇ ମେ ଧୂଆଁ ହେ କି ଗୟା ସିଲିଣ୍ଡର ନେଲା ପରେ ବହୁତ ଖୁସିରେ ଅଛି ଆଉ ପକା କେ କ୍ୟା ଖିଲାଓଗି ଚନ୍ଦ୍ରିକା ଦିଦି ବୁଝି ନାଇଁ ହେବ ବହୁତ ଖୁସି ଅଛେ ବସ୍ ଏହି ଖୁସି ଆପକେ ଚେହେରେ ପର ଦେଖନେ କେ ଲିଏ ଆପକା ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ଅଚ୍ଛା ହୋ ରସୋଇ ସ୍ୱଚ୍ଛ ହୋ ଇସିଲିଏ ଉଜ୍ଜ୍ୱଳା କା ୟେ ଉପହାର ୟେ ସହଯୋଗ ୟେ ଅଧିକାର ଆପକା ଦିଆ ଗୟା ହେ ମୁଇଁ ଉଜ୍ଜ୍ୱଳା ଗ୍ୟାସ ପାଇଲାରୁ ବେଶୀ ଖୁସି ଅଛି ଆଉ ମୋର ଘରେ ବି ସବୁ ବେଶୀ ଟାଇମ ବଚଲାରୁ ମୁଇଁ ମୋର ପିଲା ଛୁଆ କେ ଭଲ କରି ଟାଇମ ଦେଇ ପାରୁଛେ तो बचा हुआ टाइम के साथ क्या करते हैं टाइम जिन बची जाऊचे हतकी बेले मोर पिला छुआ घरे थिले सेमन के किछि खाना उना दे करे सेमन के स्कूल पठोचे तार परे जिन टाइम बची जाऊचे सिलाई काम करूचे अरे वाह सिलाई का काम कर रही है हाँ दीदी और क्या सिलती हैं দিদি মই লেডিস মানক ব্লাউজ ড্রেস মানে সিলাইছি তো চন্দ্রিকা দিদি মন্ত্রালয় কি ওর সে নেই মই আপনি ওর সে আপকো অলগ অলগ মেটেরিয়াল ভেজতে হু জি চাহে ও সিল্ক হো হ্যাঁ দিদি চাহে ও কোয়েম্বাটুর কা কটন হো चाहे वो हिमाचली ऊन हो आपको भेजती हूँ आप बताना अलग अलग एक्सपेरिमेंट से आपको क्या नए ग्राहक मिलते हैं मुझे बताइएगा हाँ दीदी और मुझे बहुत खुशी है कि आप बच्चों के स्कूल के लिए टाइम निकालते हैं हाँ दीदी पिला छुआ के स्कूल पठे करी से टाइम जन बची जाऊचे खाना उना टाइम जल्दी जल्दी है जाऊचे ତାପରେ ସେ କାମ ବଞ୍ଚି ଟାଇମ ବଞ୍ଚି ଗଲେ ସିଲେଇ କାମ କରସି ତାପରେ ଯେନ୍ ଟାଇମ ବଞ୍ଚି ପିଲା ଛୁଆ ଆସିଲେ ସେମାନଙ୍କ ଟ୍ୟୁସନ ପଠେଇକିନା ମୋର କାମ ରନ୍ଧା ବଢା ଯେନ୍ଟା ଆରମ୍ଭ ହେସି ତାପରେ ରାତିରେ ବି ମୁଇଁ ଯେନ୍ କାମ ଟାଇମ ବଞ୍ଚି ଯେସି ସେତକି ବେଲେ ବି କିଛି କାମ ଗୋଟେ ବି ଅଲଗା କାମ କରିପାରସି ଆଚ୍ଛା ଚନ୍ଦ୍ରିକା ଦିଦି ଗ୍ୟାସଟା କିଏ ପହଞ୍ଚେଇଛି ତୋର ପାଖରେ ମୋଦି ସରକାର ମୋଦି ପଠେ ମୋଦିକୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରିବୁ ତୁ ଏଥର ହଁ ଆଜ୍ଞା ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଚନ୍ଦ୍ରିକା ଦିଦି ଏବେ ଆମେ ଏରମ ଯିବା ଭଦ୍ରକ ଏରମ ରେ ଉର୍ମିଳା ମଲ୍ଲିକ ଭଉଣୀ ଅଛନ୍ତି ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ସେଣ୍ଟର ର ବନ୍ଧୁମାନେ ଏରମ ର ଉର୍ମିଳା ଭଉଣୀ ପାଖରେ ସଂଯୋଗ କରନ୍ତୁ ଉର୍ମିଳା ଦିଦି ଉର୍ମିଳା ଦିଦି ମୋର କଥା ତୁମେ ଶୁଣିପାରୁଛ ନମସ୍କାର ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା ଉର୍ମିଳା ତୁମ ଘରେ ନମସ୍କାର ତୁମ ଘରେ ଉଜ୍ଜ୍ୱଳା ପହଞ୍ଚିଛି କଣ ଅନୁଭବ ତୁମର ଉଜ୍ଜ୍ୱଳା ପହଞ୍ଚିଲା ବେଳେ ତୁମକୁ କେମିତି ଲାଗୁଛି
हेलो रोसे बास कर पिला छुआ को देई जीबी टाइम मिलुती उर्मिला जी तुम्हें स्मृति दीदी को संगे कथा बात हो टिके उर्मिला दीदी बहुत बहुत आपको भी नमस्कार और बहुत बधाई एक धुएं से मुक्त रसोई के लिए और उज्ज्वला स्वाभिमान उत्सव में जुड़ने के लिए। लेकिन आज चाहे मैं हूं या धर्मेंद्र भाई, हम मात्र और मात्र नरेंद्र मोदी जी की वजह से आपसे संवाद कर पा रहे हैं। तो मोदी जी ने जो आपके यहाँ पर सिलेंडर भिजवाने का काम किया है, उसके लिए आपके लिए आपके पास कोई संदेश है? उज्ज्वला गैस कहाँ किसी मिल बहुत सुविधा हम घर टेक्नोलोजी रे इशू अच्छी एबे आमे आउ गोटे सेंटर को जीवा पद्मपुर रो पिंकी भौणी पाकु जीवा बरगढ़ जिला रो पद्मपुर रो पिंकी भौणी टेक्नोलोजी सेंटर हाँ आज्ञा नमस्कार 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 पिंकी नानी नमस्कार पिंकी नानी नमस्कार नमस्कार आज्ञा और कथा सुनी पारू जो तुम्हें आज्ञा नमस्कार कथा सुनी पारू जो तुम्हें हाँ आज्ञा स्मृति दीदी तुम्हारे संग कथा है स्मृति दीदी तुम्हारे संग कथा है प्रदीप बाबू ठीक सुना जाऊ बस तुम्हें नमस्कार नमस्कार प्रदीप प्रदीप दादा के कहती तुम सागर पिंकी दीदी कथा है स्मृति ईरानी नमस्कार पिंकी दीदी नमस्कार पिंकी दीदी नमस्कार कैसा लग रहा है आज उज्ज्वला उत्सव में आकर कैसा लग रहा है आज उज्ज्वला उत्सव में आकर बहुत लागू छे और आज पिंकी दीदी की आवाज सीधा भारत के कैपिटल तक पहुंची है राजधानी तक पहुंची है कैपिटल तक पहुंची है राजधानी तक पहुंची है ओके तो जोर से कहमी दीदी और राजधानी में है देश के प्रधानमंत्री जिन्होंने उज्ज्वला की शुरुआत की उज्ज्वला मिलने के बाद जीवन कैसे बदला है उज्ज्वला मिलने के बाद जीवन कैसे बदला है बहुत बदली छे हमें बहुत चूल्ही रे काठ जालू थिलु यहाँ हमें केते भल रे अछु आमर मोदी जी हमके गैस देले आउ टाइम बाहर करी पारू छु आमे छुआ पिला के पढ़ाई पारू छु अन्य बिजनेस ते करी पारू छु आमे जेते बेले काट रे जालू थिलु खांसी हो थिला धुआं हो थिला बेले यहाँ दे केते भल अछु तुमे काना बिजनेस करू जो पिंकी नानी आउ आमे काम रे भी जाई पारू छु आमे मजदूरी काम जाएसु आ गया तुम आरो माने बाहर के जाओ जो मजदूरी करी हाँ तो दुई पैसा अधिका रोजगार कर लो तुम्हें मजदूरी करी कि ना आसो आउ हाँ आ गया तुम खुशी अच्छा था हाँ हमके बहुत खुशी कभी सोचा था बहुत सारे आसो हम पिंकी दीदी कितने साल उड़ीसा में मजदूरों ने बिना एलपीजी के बिताया उड़ीसा में मजदूरों ने बिना एलपीजी के बिताया कभी सोचा मजदूर के घर एक दिन स्वच्छ ईंधन आएगा सोचा मजदूर के
ଆମେ ନି ଭାବିଥିଲୁ ଯେ ଆମର ପାଖରେ ଗ୍ୟାସ ହେବା ବୋଲିକରି ଆଜ୍ଞା ମୋଦିଜୀ ଗ୍ୟାସ ଦେଲେ ଆମେ କେତେ ବଢିଆ ଚଲୁଛୁ। ମୋଦିଜୀ କୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରିବେ କି ନା ଏଥର? ହଁ ଆଜ୍ଞା, ଯୋଉ ପ୍ରଦୀପ ଦାଦା ପଛପଟେ ବସି ତାକୁ ବି ଆଶୀର୍ବାଦ କରିଦେବ। ହଁ ନାଇଁ, ମୋଦୀ ଆଶୀର୍ବାଦ କରିବେ ଆମକୁ ଆଜ୍ଞା। ଜୋର ସେ ଓହଳି ଦିଅ ପୁରା ଓଡିଶାର ଭଉଣୀ ମାନେ ମୋଦିଜୀଙ୍କ ପାଇଁ। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଏବେ ଆମେ ଢେଙ୍କାନାଳର ଭଉଣୀ ହୁସାନର ବେଗମ ପାଖକୁ ଯିବା। ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ସେଣ୍ଟର ଭାଇମାନେ ଢେଙ୍କାନାଳ ଜିଲ୍ଲାର ଭଉଣୀ ହୁସାନର ବେଗମ ପାଖକୁ ଆପଣ ସଂଯୋଗ କରନ୍ତୁ। ନମସ୍କାର ଦିଦି। ହଁ ନମସ୍କାର, କେମିତି ଅଛ? ବୋଲିଏ ନମସ୍କାର। ହଁ ଭଲ ଅଛି। ତୁମେ ସ୍ମୃତି ଦିଦି ସାଙ୍ଗ କଥା ହୁଅ। ହଁ ଦିଅନ୍ତୁ। ନମସ୍କାର ଦିଦି, କ୍ୟା ହାଲଚାଲ? ଅବ ତୋ ସିଲିଣ୍ଡର ଆ ଗିଆ ହେ, ମୈଁ ଠିକ ହୁଁ। ହଁ ହମକୁ ଉଜାଲା ଗ୍ୟାସ, हाँ उजाला गैस मिल गया, चूल्हा मिल गया, बहुत खुशी में हम हैं। क्या नया पकाती हो आप जो पहले पकाने में संघर्ष करती थी? हाँ जी, स्वादिष्ट पकवान पकाने का समय मिलता है? हाँ हाँ मिलता है जी। और वक्त मिलता है ज्यादा? पहले तो चूल्हा फूंकने में ज्यादा समय जाता था। हाँ वक्त मिलता है, हम हेल्थ डिपार्टमेंट में भी जाके ये काम करते हैं, हमको बहुत टाइम मिलता है। और क्या करते हो टाइम में जी? हमारा अरबन आशा है, हम हेल्थ डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं, आदिम लोग को स्वास्थ्य दे रहे हैं। आप सोचिए दीदी, आप जब रसोई में धुएं में खाना पकाती थी तब आपका हेल्थ कितना खराब होता था, और आज अपने हेल्थ को ठीक करने के बाद आप दूसरों की हेल्थ की चिंता कर रही हैं। जी हाँ जी। तो फिर आप तो आज दिल्ली से संवाद कर रही हैं, प्रधानमंत्री जी के लिए कोई संदेश है? जी हाँ, आप हम उनको बहुत बहुत धन्यवाद दे देंगे जो कि हमारे लिए बहुत टाइम निकाल दिए, इसलिए उनको और धर्मेंद्र भाई को बहुत बहुत धन्यवाद, आपको भी धन्यवाद। अच्छा समस्त को धन्यवाद दीदी। अच्छा मत बिरयानी खाइबा पई दबो रांधी के उज्जवला रे। आज्ञा देबी। उ ढका जीवित घर को तो पक्का दिया जीवो। आज्ञा आज्ञा पक्का आसंदु। अच्छा स्मृति दीदी भी कहउछन उडे मो पई मो हाथ रे उडे पैकेट रे बिरयानी करे पठे दो, मु दिल्ली आनी देबी तंका पई। आज्ञा पठाई दबो पक्का? तो पठाई दबो। अच्छा स्मृति दीदी तुम बिरयानी अपेक्षा रही। बहुत बहुत धन्यवाद दीदी। एबे हमें टेक्नोलॉजी सेंटर भाई मान एबे ब्रह्मगिरी रो भौणी मैना नायक पाकु पहुंचा। ब्रह्मगिरी रो भौणी मैना नायक ଗାର। ଆଚ୍ଛା ମାମା ତୁମେ ଆସ, ମାମା ମାମା ତୁମେ ବସିଛ ସେଇଠି। ଜୁହାର ଜୁହାର ମାମା। ବ୍ରହ୍ମଗିରି କାଳିକାବାଡ଼ି ଗାଁର ବ୍ରହ୍ମଗିରି କାଳିକାବାଡ଼ି ଗାଁର ମୈନା ନାୟକ, ତାଙ୍କ ଅନୁଭୂତି ଏବେ ସେୟାର କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି। ସାର୍ ମୈନା ଦିଦି ନମସ୍କାର।
ନାଇଁ ସେ ବସିଥାନ୍ତୁ ବସିଥାନ୍ତୁ ସେଠି ନା ଦିଦି ବସ ତୁମେ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଗୋଟେ ସମସ୍ତେ ଗୋଟେ ନାରା ଦେଲ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଓଡ଼ିଶା ଯାକ ସବୁ ଭଉଣୀ ମାନେ ନାରା ଦିଅନ୍ତୁ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଆଚ୍ଛା ମୈନା ଦିଦି ତୁମ ଘରେ ଉଜ୍ଜଳା କେବେ ପହଞ୍ଚିଲା ତୁମ ଘରେ ଉଜ୍ଜଳା କେବେ ପହଞ୍ଚିଲା କନେକ୍ସନ ଇଏ ପହଞ୍ଚିବା ପାଇଁ କାହାକୁ ତୁମେ ଇଏ ଗ୍ୟାସ ଲଗେଇବା ପାଇଁ ତୁମେ କାହାକୁ ତୁମେ କାହାକୁ ପଇସା ଦେଇଥିଲ ନାଇଁ ସାର୍ ଲାଞ୍ଚ ଦେବା ପାଇଁ ପଡ଼ିନି ପଇସା ଦେଇନଥିଲା ଆମକୁ ଭାରତ ଗ୍ୟାସ ନାଇଁ ସାର୍ ମୋଦି ମୋଦି ବିନା ଲାଞ୍ଚରେ ତୁମକୁ ପାଇଁ ପଠେଇଥିଲା ଜଣା ଅଛି ତ ହ୍ୟାଲୋ ହଁ ସାର୍ ତୁମକୁ କାହାକୁ ପଇସା ଦେବା ପାଇଁ ପଡ଼ିନି ନାଇଁ ସାର୍ ଆମକୁ କାହାକୁ ପଇସା ଦେବୁନି ଆମ ଘରେ ଉଜ୍ଜଳା ଗ୍ୟାସ ମନକୁ ଆସିକି ପହଞ୍ଚିଛି ମନକୁ ଆସିକି ପହଞ୍ଚିଲା ହଁ ସାର୍ ଆଚ୍ଛା ତୁମେ ଟିକେ ଅନୁଭବ କହିଲ ଉଜ୍ଜଳା ଉଜ୍ଜଳା ଆସିଲା ପରେ 2016 ମସିହାରୁ ତୁମ ଘରେ ଉଜ୍ଜଳା ଗଲାଣି 17-18 ମସିହାରେ ତୁମର ଅନୁଭବ କଣ ତୁମକୁ କିଛି ଲାଭ ଦେଲା ତୁମକୁ ଫାଇଦା ହେଲା ଟିକେ ବତେଇଲ କଣ ସେଟା ଫାଇଦା ହେଲା ଶୁଣ ମୁଁ ସେତେବେଳେ ବହୁତ ଉଜ୍ଜଳା ଗ୍ୟାସ ନେଇନଥିବା ସମୟରେ ତା ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ବହୁତ ଅସୁବିଧାର ସମ୍ମୁଖୀନ ହୋଇଥିଲି ସେତେବେଳେ ମାନେ ରୋଷେଇ କରିବା ପାଇଁ ବହୁତ ଅସୁବିଧା ହଉଥିଲା ମୁଁ ଜାଳେଣୀ କାଠ ଆଉ କାଠର ପତ୍ର ତାକୁ ଜାଳେଣୀ ରୂପେ ବ୍ୟବହାର କରୁଥିଲୁ ବହୁତ ଅସୁବିଧାର ସମ୍ମୁଖୀନ ହଉଥିଲୁ ଏବେ ଆମେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ଉଜ୍ଜଳା ଗ୍ୟାସ ନେବା ପରଠାରୁ ମୁଁ ବହୁତ ସୁବିଧା ପାଇପାରୁଛି ବହୁତ ସମୟ ମିଳିପାରୁଛି ପିଲାମାନଙ୍କୁ ପାଠ ପଢ଼େଇ ପାରୁଛି ଘରର ସବୁ କାମ ଠିକ ସମୟରେ କରିପାରୁଛି ବହୁତ ସମୟ ମିଳୁଛି ତାପରେ ମୁଁ ଅଧିକ ସମୟ ମିଳୁଥିବାରୁ ମୁଁ ସିଲେଇ କରିପାରୁଛି ଟ୍ୟୁସନ କରିପାରୁଛି ସେଥିରେ ଯୋଉ ଗୁଜୁରାଣ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ କରୁଛି ମୁଁ ଉଜ୍ଜଳା ଗ୍ୟାସ କିଣିପାରୁଛି ତାହେଲେ ମୁଁ ସ୍ୱାମୀଙ୍କ ଉପରେ ନିର୍ଭର କରୁନାହିଁ ତେଣୁକରି ମୁଁ ତୁମକୁ ବ୍ୟାଙ୍କ ଖାତାରେ ସବସିଡି ପହଞ୍ଚୁଛି ହଁ ସାର୍ ଠିକ ସମୟରେ ସବସିଡି ପହଞ୍ଚି ପାରୁଛି ଆମେ ବି ଗ୍ୟାସ ଠିକ ସମୟରେ ନେଇପାରୁଛୁ ତୁମେ ମୋଦିଙ୍କୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରିବ ଏଥର ହଁ ସାର୍ ମୋଦିଙ୍କ ଆଶୀର୍ବାଦ ଆମ ଉପରେ ଅଛି ଆମର ବି ମୋଦିଙ୍କ ଉପରେ ଆଶୀର୍ବାଦ ଅଛି ଆମେ ଚାହୁଁଛୁ କିନ୍ତୁ ଆଶୀର୍ବାଦ ନେଇ ମୋଦି ଯୁକ୍ତ ହୁଅନ୍ତୁ ଏ ତୁମ ସାଙ୍ଗରେ ସ୍ମୃତି ଦିଦି କଥା ହେବେ ହଁ ଦିଦି ସାର୍ ହଁ ନମସ୍କାର ନମସ୍କାର ମ୍ୟାଡମ୍ ଜୟ ଦିଦି କଭି ଦେଖ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ କଭି ଦେଖା ସୋଚା କି ଭାରତ ସରକାର ସିଧା ଜଗନ୍ନାଥ ଜୀ କେ ଆଶୀର୍ବାଦ ସେ ପୁରୀ କି ବହନୋ ସେ ଓଡ଼ିଶା କି ବହନୋ ସେ ସିଧା ସମ୍ବାଦ କରେଗି ବାତ କରେଗି ପୁରିଆ ମେ ବୋଲିଏ ହଁ ମ୍ୟାଡମ୍ ମୁଁ କେବେ ଭାବିନଥିଲି ଏମିତି ଆପଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ କଥା ହେଇପାରିବି ଉଜ୍ଜଳା ଗ୍ୟାସ ନେଇଥିବାରୁ ମୁଁ ନିଜକୁ ଧନ୍ୟ ମନେ କରୁଛି ତେଣୁ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ କଥା ହେଇପାରୁଛି ଆପଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ବି କଥା ହେଇପାରୁଛି ଦିଲ୍ଲୀ ତକ ପହଞ୍ଚାଏ आप सब बहनों को जो यहाँ बैठी हैं मेरी ओर से मैडम उज्ज्वला स्वाभिमान उत्सव में भाग लेने के लिए बहुत बहुत शुभकामना हाँ सर हाँ मैडम ओडिशा रो 28 टी जगह रे बसी थी बा 50,000 अधिका भौणी मान को बहुत बहुत धन्यवाद नरेंद्र मोदी जी का सरकार भारत वर्ष रो ବିଶେଷ କରିକି ଓଡ଼ିଶା ରାଜ୍ୟର ମା ଭଉଣୀମାନଙ୍କ ଜୀବନରେ ସୁଖ ଆସୁ ସମୃଦ୍ଧି ଆସୁ
ମହାପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ମା ସମଲେଇଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ ଆମ ଉପରେ ଅଧିକା ବଢୁ ୟା ପାଇଁ ବଦ୍ଧ ପରିକର। ଓଡ଼ିଶାରେ ଗତ କି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଆବାସ ଯୋଜନା ଦିଆଯାଇଛି। ଏବେ ଏଇଠି ସ୍ମୃତି ଦିଦି କହୁଥିଲେ ପାଖାପାଖି 68 ଲକ୍ଷ ଟଏଲେଟ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦିଙ୍କ ମା ପର ଘରେ ବାସନ ମାଜିକି ପରିବାର ଚଲାଉଥିଲେ। ତାଙ୍କ ବାପା ବ୍ରହ୍ମଗିରି ଭଳିଆ ବଜାରରେ ପଦ୍ମପୁର ଭଳିଆ ବଜାରରେ ଚା ବିକ୍ରି କରିକି ଜୀବନ ଜୀବିକା ଚଲାଉଥିଲେ। ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ନିଜେ ଚା ବିକ୍ରି କରିକି ନିଜ ଗୋଡ଼ରେ ଠିଆ ହୋଇଛନ୍ତି। ଗରିବ ଘରର ପୁଅ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ହୁଏ ସେତେବେଳେ ସେ ଗରିବ ମା ଭଉଣୀ ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଗରିବ ଭାଇମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଘର ପାଇଖାନା ବିଜୁଳି ଗ୍ୟାସ ଶସ୍ତାରେ ଋଣ ଚାଷୀମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଆମଦାନୀ 1.5 ଗୁଣ ହଉ ତାର ଯୋଜନା ଏଭଳିଆ କଲ୍ୟାଣକାରୀ ଯୋଜନା ସବୁ ଆରମ୍ଭ କରେ। ଆଜି ମୁଁ ଭାରତ ସରକାରଙ୍କ ତରଫରୁ ମୋର ଭଉଣୀ ସ୍ମୃତି ଇରାନୀ ଆଉ ମୁଁ ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଖରେ କୃତଜ୍ଞତା ଜ୍ଞାପନ କରୁଛୁ। ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦିଙ୍କର ଏ କଲ୍ୟାଣକାରୀ ଯୋଜନାରେ ଆପଣମାନେ ସାମିଲ ହୋଇଥିବାରୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଅନେକ ଅନେକ ଧନ୍ୟବାଦ। ସର୍ବଶେଷରେ ମୁଁ ଗୋଟିଏ ଅନୁରୋଧ ଆପଣଙ୍କୁ କରିବି, ଗୋଟେ ବଡ଼ ହୁଳହୁଳି ଦେଇକି ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦିଙ୍କୁ 4.5 କୋଟି ଓଡ଼ିଆ ଲୋକଙ୍କ ତରଫରୁ ଆପଣମାନେ ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ, ଆପଣମାନେ ତାଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦିଅନ୍ତୁ, ବହୁତ ବଡ଼ ହୁଳହୁଳି ଆପଣମାନେ ଦିଅନ୍ତୁ, ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ମୁଁ ଓଡ଼ିଶା ତରଫରୁ ଭଉଣୀ ସ୍ମୃତି ଇରାନୀଜୀଙ୍କୁ ବି ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣାଉଛି। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।